हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज हम आपको बताएंगे बैटरी को ठीक करने का तरीका। असल में अगर हमारी बैटरी सही है या अगर कोई प्रॉब्लम है, जैसे जैक टूटा है, बैटरी अप्लाई नहीं दे रही है, वोल्टेज नहीं दे रहा है, तब हम उसको कैसे सॉल्व करें। जैसे हमारा 5A का है, MI 5A में ये बैटरी लगी है, बैटरी बट ओके है, बट इसके यहाँ जैक जहाँ बैटरी कनेक्टर लगता है, ये जैक डैमेज है और हमारे पास बैटरी नहीं है। अगर आपके पास नई बैटरी है तो नहीं रिप्लेस कर सकते हैं। असल में ये कंपनी की बैटरी है, ओरिजिनल है। अगर हम इसको रिप्लेस करने के बजाय ठीक कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसके लिए हमें ज़रूरत है एक खराब बैटरी की। सेम BN34 है तो वो भी बैटरी MI 5A की होनी चाहिए। एक बैटरी हमारे पास सेम इसी मॉडल की BN34, आप देख रहे हैं BN34 ये है, BN34, ये भी BN34 है। ये बैटरी हमारे पास रिजेक्ट है, तो हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों, बैटरी रिपेयर करने के लिए कुछ भी करते हैं तो बड़े सावधानी से करना पड़ेगा। पहले हम इस टेप को जो लगा है इसको रिमूव करते हैं। दिया हुआ है प्लस, फिर भी हम कंफर्म करने के लिए एक बार चेक कर लेते हैं। प्लस में इस वाले रेंज ये प्लस है, ये माइनस है। हमारा ओके है, प्लस माइनस, और बैटरी भी ठीक है, 3.97 बता रहा है। इससे हमसे कोई गलती ना हो, इसलिए हम प्लस पे मार्कर के द्वारा प्लस पे और माइनस पे एक मार्क चिन्ह लगा लेते हैं। ये हमारा प्लस है, ये माइनस है। अब हमसे कोई मिस्टेक नहीं होगा दोस्तों, जिससे हमारी बैटरी जॉइंट करते समय कोई प्रॉब्लम ना आए। सावधानी के साथ हम इसको सोल्डर लेते हैं और आयरन थोड़ा अच्छे से गर्म होना चाहिए। इसको हम बैटरी से प्लेट को रिमूव करते हैं, आयरन को लगाते हैं, ये बड़ी आसानी से रिमूव हो जाएगा। ये हमारी खराब बैटरी है, इसकी PCB को रिमूव कर। इसको कुछ ज़्यादा सावधानी से, क्योंकि PCB को हमें ट्रांसफर करना है, इसे कुछ सेफ्टी से निकालना होगा। हमें बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं दिखाएंगे, उसी तरह हम रिमूव करेंगे। आयरन जितना बढ़िया हीट होगा उतने प्यार से निकलेगा। ये ओके है हमारा, ये जैक ओके है, ये प्लस ये माइनस है। PCB में प्लस और माइनस निशान दिए हुए हैं। ये हमारा जैक जो टूटा हुआ था, एक साइड से टूटा था, ये हम प्लस निशान लगाए थे, इस पे दिख रहा होगा आपको। प्लस प्लस में, माइनस माइनस में सोल्ड कर देंगे।
हम इसकी सप्लाई को चेक करते हैं। एक बार फिर से कंफर्म हो जाते हैं, क्योंकि छोटी सी गलती हमें भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों इधर प्लस बता रहा है, उधर माइनस बता रहा है सॉकेट में। फिर से देखते हैं, तो प्लस के साइड है, लगाते हैं। सेट में लगाने से पहले हम इस पर कुछ लगा लेते हैं, ताकि सेट में जाने के बाद कहीं से शॉर्ट ना करे।